सांस छोड़िए। सर मेरा वीडियो से मालूम पड़ा था। अच्छा। वीडियो देख के ही मैंने आया। अच्छा। मेरा क्या कमर में दर्द, अच्छा। कंधे में दर्द, अच्छा। ये लगभग 2.5 से 3 साल हो गया सर। अच्छा, तो यहाँ पे आके फ़ायदा हुआ आपको? हाँ, यहाँ आके फ़र्क मैं तो कह रहा हूँ कि बहुत अच्छा है अच्छा। और करना चाहिए इंसान को। जो भी दर्द हो, दवाई खाने से कोई फ़ायदा नहीं है, यहाँ आने से बहुत फ़ायदा है। ओके, थैंक यू। हाय फ्रेंड, दिस इज डॉक्टर निवासी और ये हमारे पेशेंट हैं। इनको बॉडी स्टिफनेस का प्रॉब्लम था, बैक में प्रॉब्लम था, तो हम उसको एडजस्टमेंट करेंगे। सबसे पहले हम सर्वाइकल का सीटी जंक्शन मैनिपुलेट करेंगे। लंबी सांस लीजिए, छोड़िए, बॉडी लूज। लंबी सांस छोड़िए, लंबी सांस छोड़िए, लंबी सांस छोड़िए। मोबिलाइज करेंगे। लूज। स्ट्रेट हेड ही सीधे। Decompression cervical. C2 को शिफ्ट करेंगे। अब करवट लीजिए। पकड़ लीजिए। लंबी सांस छोड़िए। अभी हम लंबर स्पाइन को एडजस्ट करेंगे। लंबी सांस छोड़िए। सीधे ले जाइए।
ऊपर से पकड़ लीजिए। यहाँ बैठिए, इतना बैठिए, शोल्डर बैठा जी, शोल्डर को मैनिपुलेट करें। लूज हाय फ्रेंड्स, दिस इज डॉक्टर निवासी और ये हमारे पेशेंट हैं। तो आपका सर नाम बता दीजिए। मेरा नाम अब्दुल खालिक है। अच्छा, तो यहाँ के बारे में कैसा पता पड़ा आपको? सर मेरा वीडियो से मालूम पड़ा था। अच्छा, वीडियो देख के ही मैंने आया। अच्छा, क्या प्रॉब्लम थी आपके? मेरा क्या, कमर में दर्द, अच्छा, कंधे में दर्द। अच्छा, बॉडी स्टिफनेस था? हाँ। तो कितने टाइम से था आपको? ये लगभग 2.5 से 3 साल हो गए सर। अच्छा, तो यहाँ पे आके फ़ायदा हुआ आपको? हाँ, यहाँ आके फ़र्क। अच्छा, तो अभी तो किसी को आप कुछ कहना चाहेंगे? तो कोई व्यूज़ है इनको अपने जरिए? हाँ, मैं तो कह रहा हूँ कि बहुत अच्छा है अच्छा, और करना चाहिए इंसान को। जो भी दर्द हो, दवाई खाने से कोई फ़ायदा नहीं है, यहाँ आने से बहुत फ़ायदा है।